घना और हरा भरा जंगल था। ऊंचे ऊंचे पेड़, बहती नदियां और हर तरफ चिड़ियों की मीठी आवाजें। इसी जंगल में एक नीली चिड़िया रहती थी। वह बहुत हल्की और तेज उड़ने वाली थी। उसे सुबह सुबह आसमान में उड़ना और पूरे जंगल को ऊपर से देखना बहुत अच्छा लगता था। जब वह उड़ती तो बादलों के पास जाकर अपने पंख फैलाती और नीचे फैले जंगल को चुपचाप निहारती। नीचे उसे दिखता कि हिरण साथ साथ चलते हैं, बंदर पेड़ों पर खेलते हैं, हाथी अपने परिवार के साथ नदी में पानी पीते हैं। सबके अपने अपने साथी थे। चिड़िया सबको देखती, लेकिन खुद अक्सर अकेली महसूस करती। तभी उसने एक खरगोश को जाल से आजाद कर दिया। उस दिन से सब उसके दोस्त बन What a गए। beautiful day! Let's play by the river. Yay! I'm coming. A splendid idea, my friends. Ready? Let's go. Yeah! Jumping in. We go! Whee! So banana. Wow, it's really coming down out there. Don't worry, we made it cozy. Thank you, my friends. Thank you all for this shelter. Of course, we look out for each other. It's cozier together. It is. Thank you.